निकल पड़े हैं दोस्तों। अब हम लेंगे अपने लिए ड्रिंक्स। पीच बस, और कोई फ्लेवर? एक ही फ्लेवर है? वो कौन सी है? क्या नाम है? दो। कौन सा फ्लेवर है उसमें? पंजाब में इंटरनेट 2 दिन के लिए, और हम घर पे पहुंच गए हैं। अभी एक एक करके बाहर निकलेंगे। हेलो, हमारे साथ ट्रिप पे आज जा रहे हैं मेरे फादर, मेरी बड़ी सिस्टर, ये है मेरी भांजी रीवा, ये है मेरा भांजा नवम गाड़ी के अंदर, और मेरा बेटा तनिष। मेरे भांजे का हाथ टूटा हुआ है, दिखाओ नवम अपना हाथ। ये देखो आर्मी टैंक। चलो उधर देख। देख बर्ड्स सेंचुरी में व्यू देखो। यह है मेरा ब्रदर इन लॉ बिजी। बहुत चलना पड़ रहा है यहाँ पे। ये देखो मिट्टी भी लाल है। फॉर ऑल ऑफ अस, नॉट सम ऑफ अस। तनिष और नवम मेरे साथ है। अब आपको बर्ड्स दिखाते हैं जो हम देखने आए हैं। डक है, डक। फोटो ले ले। बर्ड पार्क की टिकट्स की ये है इंफॉर्मेशन। ये देखो चंडीगढ़ बर्ड पार्क की एंट्री, चंडीगढ़ बर्ड पार्क। ये देखो गाइस, ये भी बड़े अच्छे लग रहे हैं। तनिष, ये देखो लव बर्ड्स केज के अंदर है। चलो अंदर चलते हैं। और ये अब हम जा रहे हैं अंदर। ये देखो, अब इसके अंदर भी देखते हैं क्या क्या है। वो दिखाओ स्वैन। जूम करके स्वैन दिखा। बहुत अच्छी प्लेस है। यार स्वैन तनिष को देख रही है। बहुत बढ़िया ये, बहुत बड़ी। बहुत रश है यहाँ पे। ये देखो झरना, अंदर ही अंदर छोटा सा झरना। देखो इसके अंदर क्या है, कुछ भी नहीं। पानी नीचे जा रहा है उधर लेक में। लो गाइस, पानी पियो गाइस। छोटी सी लेक। ये देखो छोटी सी हट, बहुत अच्छी लग रही है, बहुत अच्छी लग रही है। ये देखो एक और झरना,
देखो आप ब्लैक वाली डक नहीं कह रही है, ब्लैक वाली डक, ब्लैक डक, स्वैन, छोटा सा झरना। ये और गोल्डन फिशेस है, ये देखो लाल, ये देखो कितना अच्छा लिखा हुआ है, टेरेस्ट्रियल एवेरी। चलो अब हम सेकंड गेट में चलते हैं। बहुत भारी है। वो देखो एक छोटे से, बहुत अच्छे लगे, छोटे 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 बर्ड, छोटे छोटे बर्ड। एक और झरना, ब्लू कलर्स के बर्ड है यहाँ पे। एक मिनट, वहां से पिक्चर क्लियर लेते हैं। बर्ड सेंचुरी में चारों तरफ हमारे बर्ड्स ही बर्ड्स हैं, और ये लकड़ का पुल है। ये देखो लॉन्ग टेल्स वाले पैरेट, ब्लू पैरेट्स। ये वो है, क्या कहते हैं? और इधर अब हम आ गए हैं भूल भुलैया में। ये देखो चंडीगढ़, देखो कितना नीट एंड क्लीन है, प्रॉपरली मैनेज्ड, ग्रीनरी ग्रीनरी। गाइस अब हम जा रहे हैं सेक्टर 22 चंडीगढ़ की मार्केट। गाइस अब हम आ गए हैं चंडीगढ़ की 22 सेक्टर मार्केट में। चलो आगे चलते हैं। भाई ये दिव्या सूट पसंद कर रही है, इसको सूट समझ नहीं आ रहा कौन सा लूं। बढ़िया सा दिखा दो। इसमें बहुत सारे प्रिंट्स हैं जी। अगर आपको भी चाहिए आप भी आ सकते हो चंडीगढ़ की सेक्टर 22 वाली मार्केट। भाई फुल रश है मार्केट में, एक के ऊपर एक चढ़ा हुआ है। देखो ओके फ्रेंड्स, अब हम पहुंच चुके हैं अपने घर। अब हम आपसे मिलेंगे अगले ब्लॉग में। बाय।